और तेरे बिना तो मेरा नाम भी अधूरा सा लगता है। अगर लेखक हूँ मैं तो इस लेखक का रंग तू है। कि जिस जाम से तुम पी रहे हो उससे कभी हम पिया करते हैं। जिस जाम से तुम पी रहे हो उससे कभी हम पिया करते थे, और जिन आँखों में तुम्हें तुम्हारी दुनिया नज़र आती है उस दुनिया में कभी हम जिया करते थे। और आज बेहद खुश हैं हम, ये रहम है मेरे खुदा का मुझ पर। आज बेहद खुश हैं हम, ये रहम है मेरे खुदा का मुझ पर, वरना हम खुदा की कसम भी उनके सर पर हाथ रख कर लिया करते थे। एक शेर की, मैं चखूँ ये जाम मुझे अच्छा नहीं लगता, हर मुस्कुराता चेहरा अब सच्चा नहीं लगता, और ये जो लड़ाते फिरते हैं बाली सी उम्र में इश्क की बाजियां आजकल, इनकी हरकतों से तो दूध पीता बच्चा भी अब बच्चा नहीं लगता। बहुत बढ़िया, क्या बच्चा लगा है, बहुत। अभी भी उम्मीद की रोशनी बचा रखी है इनमें, तेरी धुंधली सी ही सही पर एक तस्वीर सजा रखी है इनमें। कभी फुर्सत मिले तो पढ़ना मेरी आंखों को, बहुत सी दर्द की किताबें छुपा रखी हैं। मेरे जहन से ये बात उतरती नहीं कि तुझसे तेरी जिंदगी संभलती नहीं, मेरे जहन से ये बात उतरती नहीं कि तुझसे तेरी जिंदगी संभलती नहीं, मुझसे मोहब्बत होती तो निभाती भी तू उसे, इस तरह मौसम की तरह बदलती नहीं, फिसलती नहीं उन बातों पर, पिघलती नहीं जज्बातों पर, मुझे घिन आती है अब उन रातों पर जो मेरे दिमाग से निकलती नहीं, मेरे जहन से ये बात उतरती नहीं कि तुझसे तेरी जिंदगी संभलती नहीं। ख्वाबों में भी नहीं सोचा था मैंने कि मेरी ज़िंदगी में ये कमाल होगा कि मैं इंतकाम लूँगा अपनी हरे आंसुओं की बूंद का तुझसे, और तेरी ज़िंदगी में वो बवाल होगा कि ना तो कोई हाथ होंगे तेरे आंसू पोंछने के लिए, ना ही कोई शख्स और ना ही तेरे पास कोई रुमाल होगा। हर पल हर घड़ी हर वक्त मेरे संग तू है, मेरे हंसने का तरीका, मेरे बोलने का सलीका, मेरी ज़िंदगी जीने का ढंग तू है, और तेरे बिना तो मेरा नाम भी अधूरा सा लगता है। अगर लेखक हूँ मैं तो इस लेखक का रंग तू है। एक शुक्रिया। तो पोइट्री की शुरुआत करना चाहूँगा, सोशल है। एक आवाज़, एक बच्ची जो माँ के पेट में है वो अपनी माँ को कुछ बातें बोलना चाहती है, जो वो बोल रही है इस पोइट्री में, कि मुझसे नहीं सही जाएंगी वो गंदी नज़रें और वो गंदे नज़रिए से छूने वाले हाथ, मुझसे नहीं सहे जाएंगे वो अपने और वो हर बात में रोक टोक करने वाला अपनों का साथ, खंजर मेरे सीने में उतार देना माँ, मुझे कोक में ही मार देना माँ, मुझसे नहीं छोड़ा जाएगा शादी के वक्त घर अपना और ना पराया हुआ जाएगा, मुझे खुद ही से घिन आने लगेगी माँ जब कभी भी मुझे छुआ जाएगा, मुझसे नहीं सुनी जाएंगी वो बातें जमाने की कि क्या जरूरत पड़ी थी ऐसे कपड़े पहनकर जाने की, तुम्हें तुम्हारी इज्जत का ख्याल नहीं तो कम से कम हमारी इज्जत की परवाह की होती, बाबा मैं तो बुरखा तक पहन लेती अगर मैं बेटी दरगाह की होती, मेरे हिस्से का प्यार भी मेरे भाई पर वार देना माँ, मुझे कोक में ही मार देना माँ। सुना है हमें बच्चे पैदा करने की मशीन कहा जाता है, बदनाम बद सलूक बद चलन तो कभी रंगीन कहा जाता है, उंगली उठा दी जाती है बिना कुछ सोचे समझे हम पर, मर्द कहते हो ना तुम खुद को, शर्म करो कुदरत भी हंसता होगा तुम पर, मुझसे नहीं छुपाए जाएंगे आंसू अपने उस रसोई घर में, मुझसे नहीं सोचा जाएगा कितना अच्छा होता होती लड़का अगर मैं, झूठी इज्जत की खातिर मुझे किताबों से दूर किया जाएगा, और खैर ये सब तो इसलिए ना पढ़ लिख लिया मैंने, थोड़ा भी तो मुझ में ज़रा गुरूर जो आ जाएगा, जीत गया ज़माना मेरे आगे, तुम मुझे हार देना माँ, मुझे कोक में ही मार देना माँ। कब तक यूँ दूसरों की खुशी के लिए जिएंगी ये लड़कियाँ, कब तक तुम्हें ज़िंदा रखने के लिए हर रोज़ जहर पिएंगी ये लड़कियाँ, अब वक्त आ गया है चीखों को दहाड़ में बदलने का, तो फिर ना जाने और कब तक अपने होठ यूं ही सीएंगी ये लड़कियाँ। दूसरों की खुशी से रिश्ता बाद में बनाना, अब अपनी रूह से जुड़ के दिखा दो, सिर्फ पापा की परी बोलने से काम नहीं चलने वाला, अब वक्त आ गया है थोड़ा उड़ के दिखा दो।
चला दो ऐसी जादू की छड़ी, जमाने पर तीर लगे सीधा जा के निशाने पर, तुम्हारे लिए भी दरगाह में धागे बांधे जाएं, मुबारक हो बेटी हुई है सुनकर, रिश्तेदार भी दौड़े चले आएं, तब समझना मेरे आने का वक्त हो गया है, बहुत से रिश्ते निभाने का वक्त हो गया है, उस वक्त मुझे अपनी गोद से उतार देना माँ, वरना मुझे कोक में ही मार देना।